वीडियो सिर्फ आपको हंसाने के लिए बनाई है। इसको ज़्यादा दिल और फेफड़े पर लेने की कोई ज़रूरत नहीं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बस मेरे पास पैसे नहीं थे और मैं कपड़ा रंग करवा रही थी, तो सोचा कि इनको मुजरा दिखा के इतने सारे पैसे लूट लूं। अब ये भोसड़ी के सारे पैसे मुझ पर ही लुटा कर चले जाएंगे। यही फायदा हो गया, डांस का डांस हो गया और पैसे के पैसे वापस भी आ जाएंगे। वो जो वड़ने पे तुम लोग लगे हुए थे ना, तो ये वड़ना इसको कहते हैं। कुछ नहीं भाई, बस सारा दिन इस मालिक मादरचोद को सैर करवाता था। आज मैं थका हुआ था तो अपने मालिक को कहा कि आज मुझे सैर करवा दे। अब ये मालिक सैर करवाने के बजाय पीछे मेरे गांड मार रहा है। क्या कर सकते हैं अब। कुछ नहीं भाई, शादी को 10 साल हो गए और मेरा पप्पू खड़ा नहीं होता, तो अब मैं इसके घर में कैसे बैठाऊँ। तो इसलिए बस आराम से बगैर बन के सोया पड़ा हूँ। क्या कर सकता हूँ, अब सोता हूँ बस। जिंदगी के लौड़े लगे पड़े हैं, अब ये भोसड़ी का ये लौड़ा भी खड़ा नहीं होता। मम्मी और तेज घूमो ताकि मैं हेलीकॉप्टर बन के पैदा होऊंगा। और तेज मैं हेलीकॉप्टर बन के पैदा होऊंगा। वो एक पे फोड़ रहे हैं। अगर उस कुत्ते ने मुझे कुछ कर दिया होता ना, तो मैं जो तेरी जिस्म में गर्मी है ये निकाल कर रख देता और तुझे अफ्रीकन हाथी के आगे डाल देता। साले भोसड़ी के। रात मियाँ खलीफा की वीडियो देख रहा था तो रात नींद नहीं, तो अब कार में सो रहा था तो इस बहन चौधरी ने गाड़ी रोक कर मेरा सर तोड़ दिया। अब अगर ऐसे दोस्त हो तो फिर दुश्मनों की क्या जरूरत। साले मादर चोद। कानून सोया था। बस ज़ेबरा के घर वाले को कहा था कि आओ गुपचे में चले ताकि मैं पार्टी कर सकूं, तो मैंने उससे कोई गलत बात तो नहीं की। अब वो ज़ेबरा मेरे पीछे लगा हुआ है, अब क्या कर सकता हूँ, बस भाग सकता हूँ बगारत बन के। अब क्या कर सकते हैं, अब मुझे अपना पेड़ भी पालना है, तो इस पेड़ ने अब मेरे लोड़े लगा दिए हैं। When I find myself in trouble, Mr. Thank You appears. He tells me take this money and just come follow me. When I भाई बीवी से डर के रहना पड़ता है, वरना रात को नहीं देती। साले खाना नहीं देती, तुम कुछ और ही समझे था क्या। और दूसरी बात, बीवी से डर के रहना पड़ता है, वरना यहीं पर जैसे इसने सफाई की थी ऐसे मुझे घर से निकाल कर घर की सफाई कर देती। हेलो। चीज खाने थे और मैंने अपने दोस्त से गांड मरवा कर ये 10 रुपए लिए। अब मैं ये 10 रुपए लेकर दुकानदार के पास आई हूँ तो दुकानदार माता जो चीज नहीं दे रहा। अब मुझे आप ये बताओ कि इस नोट में क्या खराबी है। Di quella bastarda di figlia tua madre
कुछ नहीं, बस हमने सोचा कि बाकी सब लड़ाई देख रहे हैं तो हम भी देख रहे हैं। कुछ नहीं, बस आप